दोस्तों, आज का मिनी व्लॉग शुरू करते अबू धाबी के नवोटल होटल से। एक छोटा सा सेक्टर है आज, सिर्फ अबू धाबी टू कैलिकट। चलो अब निकलते हैं होटल से सीधा एयरपोर्ट की तरफ। एयरपोर्ट पहुंच गए हैं, लेट्स हेड टू द एयरक्राफ्ट। फाइनली पहुंच गए रवीज रिजॉर्ट। ये देखो, हमें कॉटेज मिला और एक छोटा सा रूम टूर, और ये बाहर का लेक व्यू। अब खाना ऑर्डर करते, बहुत भूख लगी है। खाना खाकर थोड़ा फ्रेश हो लिया। अब चलो एक्सप्लोर करते हैं ये सुंदर रिजॉर्ट। दिस रिजॉर्ट इज अमेजिंग। और ये देखो फिश पॉन्ड। अब टाइम है थोड़ा मस्ती का, चलो चलते हैं गेम रूम। और ये रहा कैरम बोर्ड, एक्सप्लोर कर लिया। अब डिनर टाइम। कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना, और हाँ, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट मिनी व्लॉग में, चल देन बाय।